فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون بهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا ترجعونها إن كنتم صادقين فأما كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وَأَمَّا إِنْ كَانَ مِنَ الْمُسْرِفِينَ
المكذبين الضالين فنزل من حميد وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم صدق الله العظيم. محترم حضرات و خواتین، آج کے اس اجتماع کا تعارف یہ ہے کہ بمکان جناب غلام یزدانی صاحب انجینئر، حال مقیم سعودیہ، سوماجی گوڑا بتاریخ 5 جولائی 88 بروز منگل بوقت بعد اثر یہ اجتماع منعقد کیا جا رہا ہے، اور عنوان ہمارا یہ ہے کہ قرآن مجید کا تعارف آپ کے سامنے کرایا جائے اور یہ بتایا جائے کہ یہ قرآن مجید کی دعوت کیا ہے اور اس دعوت کے تقاضے کیا ہیں اور عملی طور پر ہم کو کیا کام کرنا ہے. قرآن مجید کے بارے میں ہر مسلمان کچھ نہ کچھ جانتا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا آخری ہدایت نامہ ہے، قیامت تک کے لیے ہے، اور ساری انسانوں کی ہدایت اور نجات کا ذریعہ صرف اور صرف قرآن مجید ہے. اور ہم مسلمان اس کے تقدس اور بزرگی کو مانتے ہیں، قول و قرار اور قسم کی نوبت آتی ہے تو ہم اس سے فائدہ بھی اٹھاتے ہیں، بطور ثواب کے بھی اس کو پڑھتے ہیں، اور کسی چیز کو حق یا ناحق قرار دینے کے لیے، صحیح یا غلط ثابت کرنے کے لیے اسی سے ہم دلیل لاتے ہیں، اور یہی واحد کتاب ہے جو دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جاتی ہے اور اس کا سب سے زیادہ چرچا ہے، اور یہی وہ واحد کتاب ہے جو سینوں میں حافظوں کے محفوظ ہوتی ہے، اور یہی وہ مقدس کتاب ہے، عظمت والی کتاب ہے جس کو بہترین غلافوں میں لپیٹ کر اوپر رکھا جاتا ہے. ہماری تقریر کے چند عنوانات ہیں قرآن مجید کے تعارف کی اصل عنوان کے تحت. ایک عنوان یہ ہے کہ قرآن مجید کیسی کتاب ہے، اور دوسرا عنوان یہ ہے کہ اس کے ہم پر کیا حقوق عائد ہوتے ہیں، تیسرا یہ کہ بالفعل اس وقت ہمارا اس سے کیا تعلق ہے، حقیقت میں کیا ہونا چاہیے. پھر یہ آخر میں عرض کریں گے کہ وہ کون سا پیام ہے جو اس کتاب میں دیا گیا ہے، یعنی پریکٹیکل پروگرام قرآن مجید ہمارے سامنے کیا پیش کرتا ہے. بس یہی موضوعات ہیں جن پر آج ہم کو گفتگو کرنا ہے. قرآن مجید کے بارے میں خود قرآن مجید نے اپنا تعارف کرایا ہے، ایک تفصیلی عنوان ہے کہ قرآن مجید اپنے تعارف کے سلسلے میں کیا تفصیلات پیش کرتا ہے. یہاں مختصراً یہ عرض کریں گے کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی رہنمائی کے لیے آدم علیہ السلام سے لے کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک 124,000 پیغمبر بھیجے، اور سب سے آخری پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، لاسٹ بٹ ناٹ دی لیسٹ جسے کہا جاتا ہے کہ اگرچہ کے آخر پیغمبر ہیں لیکن مرتبے اور مقام کے اعتبار سے
सबसे बड़े पैगंबर हैं, अफजलुल अंबिया, इमामुल अंबिया, अशरफुल अंबिया, रहमतल लिल आलमीन, खातमुन नबीयीन आपको कहा गया। तो खातमुन नबीयीन का मतलब ये कि आपके जरिए से नबूवत पर मोहर लगा दी गई, अब कोई क़यामत तक नबी नहीं आएंगे। ईसा अलैहिस्सलाम भी आएंगे क़यामत के करीब, तो आपकी उम्मती की हैसियत से और आपके पैगाम को, आपकी शरीयत को फैलाने के लिए आएंगे। जैसे पैगंबर वैसी किताब भी आपको दी गई, तौरात, इंजील, ज़बूर, मुख्तलिफ सहीफे पैगंबरों को दिए गए, लेकिन ऐसी शानदार किताब जैसे कुरान मजीद है तो किसी पैगंबर को अता नहीं की गई। इस एतबार से हम लोग बड़े खुशनसीब हैं मुसलमान कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा किए गए और ऐसी शानदार किताब से जो क़यामत तक के हालात के लिए इंसानों की नजात का जरिया है वो हमको अता की गई। इस नेमत को पहचाने, इसकी खबर करें और ये मालूम करें कि इस नेमत का कैसे हक अदा किया जाए। अरबी में कलाम के माने होते हैं, अल कलाम मा युतकल्लमु बिही, कलाम वो है जो बोला जाए, जिसको लिखा जाता है मजाजन, यानी गैर हकीकी तौर पर उसको भी कलाम कहते हैं, लेकिन असल में कलाम उसको कहते हैं जो बोला जाए, अल कलाम मा युतकल्लमु बिही। कुरान मजीद को कलामुल्लाह कहा गया। तौरात के बारे में खुद कुरान मजीद में आप पढ़ेंगे कि वो कतबना लहू फिल अलवाह मिन कुल्ली शय, तख्तियों पर हमने लिख फरमाया कि कतबना लहू फिल अलवाह मिन कुल्ली शय, हर चीज की तफसीर हमने तख्तियों में लिख कर दे दी। तो वो लिखी हुई चीज है, अगरचे के तौरात को भी कलाम कहा गया है, लेकिन हकीकत में कलाम वो है जो बोला जाए। अब कुरान मजीद की अजमत और बुजुर्गी का अंदाजा इससे लगाइए कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैंने इसको कहा है, मैंने इसको बोला है। तौरात और इंजील में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशींगोई तफसील से बतलाई गई कि आखिरी नबी आएंगे और ईशान के साथ आएंगे। तो उसमें एक जुमला हमारे मुफस्सरीन ने नकल किया है बाइबिल के हवाले से कि ईसा अलैहिस्सलाम कहते हैं कि वह आखिरी नबी जो आएगा तो अल्लाह ताला अपना कलाम उसके मुंह में डालेंगे। तो खुशनसीबी है उस पैगम्बर की जिसके मुंह में अल्लाह का कलाम डाला गया है, फिर उस जरिए से उसकी हिफाजत की गई। और मौजूदा हमारे जमाने में इस वक्त कुरान मजीद के 90 लाख हाफिज कुरान हैं, 90 लाख यानी 9 मिलियन के, जिसमें छोटे बच्चे भी हैं, बड़े भी हैं, औरतें भी हैं, मर्द भी हैं, बीना भी हैं, ना बीना भी हैं। और दुनिया में कोई किताब इंसान को हिज नहीं होती सिवाय कुरान मजीद के। ये ऐसा मौजूदा है, मिराकल है, इसके बारे में बहुत कुछ कहा जा सकता है। तो गरज यह कि ये वो किताब है जिसको अल्लाह ने जबान से अपनी अदा किया है, अगरचे कि अल्लाह ताला हमारी तरह जबान नहीं रखता है, लेकिन अल्लाह ताला की जबान से कोई चीज निकलती है आखिरी कलाम के तौर पर, हिदायत के तौर पर, तो वो है कुरान मजीद। इससे बड़ी उसकी अजमत क्या हो। खुद कुरान मजीद ने अपना तारुफ करा दिया है। अगर ये सवाल किया जाए कि ये किताब किसने उतारी, किसके जरिए उतारी, किस पर उतारी, तो इसका जवाब आपको सूरतुश शुअरा में मिलेगा। फरमाया वइन्नहु लतंज़ील रब्बिल आलमीन नज़ला बिहि रूहुल अमीन अला क़ल्बिका लितकून मिनल मुनज़िरीन बिलिसानिन अरबिय्यिन मुबीन। रब्बुल आलमीन की तरफ से नाजिल की गई है ये किताब। नाजिल करने वाला कोई मामूली आदमी नहीं है, रब्बुल आलमीन है। और जिब्रील अलैहि सलाम जो फरिश्तों के सरदार हैं, उनके जरिए अल्लाह ताला ने यह किताब नाजिल फरमाई। और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़ल्ब मुबारक को इस काम के लिए मुंतखब किया गया है। बिलिसानिन अरबी की मुबीन, वाज़े अरबी में इसको नाजिल किया गया। अरबी जबान की खसूसियतों में खसूसियत यह भी है कि उसमें पूरी कैफियत के साथ किसी चीज के दूसरी जबान के तर्जुमे और मतलब को खूबी के साथ पेश किया जा सकता है। चुनांचे अरबी जबान से पहले जो पैगम्बर गुजरे हैं उनकी जबानें अलग अलग थी, जैसा कि कुरान मजीद में आता है सूरह इब्राहिम में, वमा अरसलना मिन रसूल इल्ला बिलिसानि कौमी, हर पैगंबर को उनकी अपनी जबान में भेजा। उसका मतलब यह हुआ कि पैगंबरों की जबान अलग अलग थी और उनकी तालीमात को पूरे एक्शन के साथ, पूरी हरकतों के साथ, पूरी कैफियत के साथ अरबी जबान में कुरान मजीद में महफूज कर दिया गया। कुरान मजीद की खसूसियत यह भी है कि मुहैमिन, रिकॉर्डर, मुहाफिज, पिछली सही तालीमात को उसने मुहाफिज के तौर पर, रिकॉर्डर के तौर पर रिकॉर्ड कर लिया।
नूह अलैहिस्सलाम की सच्ची तालीम सिर्फ कुरान में मिलेगी, कहीं और नहीं मिलेगी। इब्राहिम अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम, उनकी ठीक ठीक तालीम आपको सिर्फ कुरान मजीद में मिलेगी, किसी और किताब में नहीं मिलेगी, ना तौरात में, ना इंजील में, ना किसी और किताब में। क्योंकि बाइबल जो है अब तक तकरीबन 34 मरतबे बदल चुकी है, खुद उनका अपना एतराफ है, तो अब उसमें असली तालीम कहाँ बाकी रहेगी। इस एतबार से वो लोग गुमराही में, डार्क में, अंधेरे में, और हम वो खुशनसीब हैं कि वाज़े अरबी में कुरान मजीद हमको अता किया गया है, और क़यामत तक के लिए इससे बड़ा कोई मुजीज़ा नहीं आएगा। पैगम्बरों को मुख्तलिफ मुजीज़ात दिए गए, अरबों ने कहा जब कुरान उतर रहा था, लौला नुज़िला अलैहि आयतुम मिन रब्बी, लौला उन्ज़िला अलैहि आयतुम मिन रब्बी, इस पैगम्बर पर कोई निशानी क्यों नहीं उतरी, कोई मुजीज़ा क्यों नहीं दिखाते। तो अल्लाह ताला ने फरमाया 21वें पारे के पहले रुकू में, अवलम यकफीहिम अन्ना अंज़लना अलैकल किताबा युतला अलैहिम, क्या इन लोगों के लिए काफ़ी नहीं है कि जो किताब कुरान मजीद पढ़ी जा रही है वो इनके लिए बहुत काफ़ी है, इससे बड़ा मुजीज़ा इनको और क्या चाहिए, इससे बेहतर किताब इनको और क्या चाहिए। गोया के मुजीज़ा तलब करने के जवाब में ये कहा गया कि सबसे बड़ा मुजीज़ा खुद यही कुरान मजीद है। इस एतबार से इसका मुजीज़ा होना हम साबित कर सकते हैं। इसकी किरत पर गौर कीजिए, इसके कवायद हैं, प्रोनंसिएशन के साथ पढ़ा जाता है, और दुनिया में यही एक वाहिद किताब है जो सीने में महफूज रहती है, और इस कदर सेहत के साथ अल्लाह ने आज तक हम तक पहुँचाया इसको। उन लोगों की खबरों को अल्लाह ताला मुनव्वर करे जिन्होंने मेहनत करके इस कलाम को हम तक पहुँचाया, और इसकी तफसीरें लिखी, इसको सोने चांदी के पानी से लिखा, बेहतरीन बेहतरीन जो है इसके किताबत के नमूने हमारे सामने पेश किए, और बड़ी खिदमत की उन्होंने, तो सीना बसीना इसको मुंतखिल किया गया। आप अंदाज़ा लगाएं कि करोड़ों सीने से ये कुरान गुजरते गुजरते हमारे पास आया है, और आज ये कुरान जिस स्पीड से पढ़ा जाता है, जिस तेज़ी से पढ़ा जाता है, जिस सेहत के साथ पढ़ा जाता है, दुनिया की कोई किताब नहीं पढ़ी जाती। मिसाल के तौर पर अगर चाइना से, जापान से, जर्मनी से, कहीं से कोई बड़े से बड़ा आलिम आ जाए और कुरान मजीद दर्स देते हुए, तकरीर करते हुए एक ज़बर ज़ेर पेश या एक हर्फ गलत पढ़ दे, तो फौरन एक हाफिज बच्चा उसको टोक देता है। ये दलील है इस बात की कि अल्लाह ताला ने जो वादा फरमाया था कि इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफिज़ून, कि बेशक हमने इस किताब को नाजिल किया और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। ये मिरेकल है, मुजीज़ा है। ये एक हाफिज को खुद अंदाजा नहीं होता कि उसकी जबान से जो अल्फाज कुरान की शक्ल में निकल रहे हैं कैसे निकल रहे हैं, पूरी सेहत के साथ। एक डॉक्टर को हजारों दवाएं याद होती हैं, लेकिन उस स्पीड के साथ दवाओं को नहीं सुना सकता जिस स्पीड के साथ कुरान मजीद पढ़ा जाता है, चाहे कुरान देख कर पढ़ें, जबान ही पढ़ें। एक मैथमेटिशियन को मैथमेटिक्स के हजारों फार्मूले याद होते हैं, लेकिन वो तेजी के साथ सुना नहीं सकता जैसे कि कुरान मजीद सुनाया जाता है। अगर किसी बच्चे की मदर टंग उर्दू हो तो उर्दू में कोई किताब देख कर नहीं पढ़ सकता उस स्पीड के साथ जैसे कुरान पढ़ा जाता है। कोई अगर एडवोकेट है और हजारों मरतबे कानून की किताबें पढ़ता देखता है, रेफर करता है, तो कानून के अल्फाज पूरे के पूरे याद नहीं कर सकता जिस तरीके से कुरान मजीद याद होता है। यही वो वाहिद किताब है कि अल्लाह ताला याद करवाते हैं, महफूज करवाते हैं। तो वो सीने कितने खुशनसीब हैं कि जिन्होंने कुरान मजीद को रिकॉर्ड कर लिया, कुरान के हाफिज हो गए। हदीस में आता है कि क़यामत के दिन उन माँ बाप को एक रोशन ताज पहनाया जाएगा क़यामत के मैदान में करोड़ों इंसानों के सामने, कि जिन्होंने अपने बच्चों को कुरान मजीद की तालीम दी, उसका हाफिज बनाया, उसका आलिम बनाया। हुज़ूर फरमाते हैं कि क़यामत के दिन हाफिज से कहा जाएगा कि कुरान मजीद पढ़ता चला जाए और अपने दर्जे बुलंद करता चला जाए, हर आयत पर उसका दर्जा बुलंद होता रहा है, यहां तक कि जहां वो रुकेगा उसका आखिरी दर्जा होगा। और वो रोशन ताज जो पहनाया जाएगा माँ बाप को, हदीस में आता है कि उस ताज से ज्यादा रोशन होगा उस सूरज से ज्यादा जो तुम्हारे घरों के अंदर आ जाए। तो फरमाया कि खुद हाफिज के साथ, आलिम के साथ क्या होगा वो अल्लाह ही बेहतर जानता है, माँ बाप के साथ ये होगा। यहां आप देखते हैं दुनिया में कि कोई फर्स्ट क्लास पास हो जाए तो फोटो आती है और खुशी से लोग उसका तारुफ करवाते हैं, घरों में दावतें होती हैं, लेकिन ये इज्जतें इंतहाई महदूद हैं, लिमिटेड हैं। वो इज्जत जो हाफिजों को, आलिमों को, उनके वालिदैन को क़यामत के दिन मिलेगी, करोड़ों अरबों खरबों दर्जे इससे बड़ी हुई है। हमारी नज़र उस तरफ नहीं है कि क़यामत के मंजर में हमको ताज पहनाया जाए, हमारी औलाद को, हमारे माँ बाप को। हम सिर्फ इसी दुनिया के हद तक अपनी नज़र को महदूद किए हुए हैं।
तो वो माँ बाप कितने खुशनसीब हैं कि जिन्होंने पैगंबरों को जन्म दिया, औलिया अल्लाह को पैदा किया, जिन्होंने साले औलाद तैयार की, जिन्होंने बच्चों को हुफाज बनाया, उलमा बनाया और समझिए कि दीन का माहिर बनाया, और उसके साथ साथ उनकी इस्लामी बुनियादों पर तरबियत करके उनको सालेह भी बनाया, मुस्लिह भी बनाया, कि वो खुद भी हिदायत याफ्ता और दूसरों की हिदायत के लिए सरगर्म अमल हैं। तो कुरान मजीद का ये मोजिज़ा है कि ये इंसान को इज्जत अता करता है, ये मोजिज़ा है कि ये सीनों में महफूज होता है। रब्बुल आलमीन ने नाजिल किया और जिब्रील जैसे फरिश्ते का इंतखाब किया और खरबों अरबों इंसानों के खुलूब में से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खल्बे मुबारक को इसके लिए मुंतखब किया। ये आसानी से आपके खल्बे मुंतकिल नहीं हुआ। एक बिजली इंसान के जिस्म में मुंतकिल होती है तो कैफियत महसूस होती है। हदीस में आता है कि जिस वक्त कुरान मजीद उतरता था तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसा महसूस होता था कि जैसे घंटी की आवाज़ आ रही है। असली हालत में जिब्रील अलैहिस्सलाम को सिर्फ दो ही मरतबे देखा आपने। कुरान मजीद जिब्रील अलैहिस्सलाम सुनाते घंटी की मिस्र सलसलत जरस, हदीस के अल्फाज हैं, घंटी की जैसी आवाज आती है। जब आपके खल्बे मुबारक में जिब्रील अलैहिस्सलाम उसको मुंतकिल करते कुरान के करंट को, तो हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु अन्हा कहती हैं कि जाड़े के मौसम में पसीना पसीना हो जाते थे, और अगर बाजू कोई बैठे हुए होते और आपका पैर उनके पैर पर होता या जिसमें मुबारक उनको लग जाता तो ऐसी कैफियत तारी होती कुरान की वही को हासिल करते वक्त कि गोया कि हड्डी उनकी अब टूटी जा रही है, डब टूटी जा रही है। इतना प्रेशर पड़ता, इतना वजन पड़ता और इतनी वो उस करंट का जो एहसास होता। तो ये अल्लाह का करंट है, रूहानी करंट, जो जिब्रील ने हुजूर में मुंतकिल किया। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसी सहाबा तक पहुंची, फिर ताबईन, फिर तबे ताबईन, फिर होते होते हम तक पहुंची। लिहाजा इसकी जितनी भी कदर करें कम है। किस मुबारक महीने में इसको नाजिल किया गया? शहर रमजान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन, रमजान मुबारक के महीने को इसके लिए मुंतखब किया गया। गोया रमजान की बरकत फजीलत सब कुछ जो है वो इस कुरान के तुफैल से, कुरान की वजह से है। फिर वो कौन सी रात है, मुबारक रात, कि जिसमें इस कलाम को पहले नाजिल किया गया पहले आसमान पर, फिर रफ्ता रफ्ता 23 साल में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाजिल किया गया। इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, क़द्र की रात में, शब क़द्र में हमने इसको उतारा है। और उसके बारे में आगे चल के फरमाया, लैलतुल क़द्र खैरुन मिन अल्फ़ शहर, हजार महीनों से बेहतर रात, हजार महीनों में वो काम अंजाम नहीं पाया जो इस रात में अंजाम पाया, और वो काम है कुरान मजीद का नुज़ूल या उसका उतरना। इस एतबार से सारे दिनों में अफजल तरीन महीना रमजान का, और रमजान का आखिरी अशरा सबसे कीमती, उसकी ताखरातें, फिर उसमें भी शब क़द्र जिसमें कुरान मजीद उतारा गया। तो ये रमजान मुबारक की फजीलत, शब क़द्र की अहमियत, यह सब कुछ कुरान मजीद की वजह से है। रब्बुल आलमीन ने उतारा, जिब्रील अलैहि सलाम लेकर आए, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खल्बे मुबारक पर उतारा, अरबी मुबीन में उतारा, रमजान के महीने में, शब क़द्र में, यह है उसकी अजमत व फजीलत। और ये वो कलाम है जो अल्लाह ने मुंह से अदा किया, अगरचे कि हमारी तरह मुंह नहीं रखता अल्लाह ताला। और ये वो मोजिज़ा है कि पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से चले गए लेकिन कुरान मजीद की शक्ल में मोजिज़ा छोड़ के चले गए। आज इस कुरान पे रिसर्च हो रहा है, इसके अहकाम पर यूरोप में और हो रहा है, क्यों ना चोर का हाथ काटा जाए ताकि चोरी को खत्म किया जाए, क्यों ना बदकार को, जानी जानिया को कोड़े लगाए जाए, संसार किया जाए ताकि ये जुर्म खत्म होता चला जाए, ये लानत मिट जाए और सोसाइटी में जो बेशुमार बीमारियां, खबासतें, गंदगियां और मसाइल पैदा हो रहे हैं उससे महफूज रहा जाए। आज इस बात पर रिसर्च हो रहा है कि सूद की वजह से गरीब गरीब तर होता जा रहा है, अमीर अमीर तर होता जा रहा है, लिहाजा सूद के बदले में ज़कात और खैरात और सदक़ात का सिस्टम राइज करना चाहिए। कुरान मजीद के क़वानीन और अहकाम पर आज रिसर्च हो रहा है। आज लोग सैकड़ों की तादाद में गैर मुस्लिम मुस्लिम इदारों को खतूत लिख रहे हैं कि इस्लाम के बारे में हम समझना चाहते हैं, लिटरेचर दीजिए और फलां फलां हमारे डाउट्स हैं उनको क्लियर कीजिए, और मुसलमान हैं कि हटते चले जा रहे हैं। तो खुदा के लिए सोचिए कि एक हम कितने खुशनसीब हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा किए गए, और आखिरी किताब कुरान मजीद के हामिल हमको बनाया गया। अब हामिल तो हैं हम, किताब तो रखते हैं और हम किताब के जिम्मेदार हैं, उठाने वाले हैं, लेकिन हामिल होने के साथ साथ इसके आमिल बने, इसके आलिम बने, इसको समझें, इसको फैलाएं।
तो ये मैंने मुख्तसर तारुफ कराया कि बड़ी बाज़मत किताब है। अब सवाल ये पैदा होता है, दूसरा उन्वान ये सामने आता है कि इसके हुकूक क्या हैं। इसके चार हुकूक हमारे सामने आते हैं। पहला हक ये है कि हम इसकी खिरत करें, और खिरत के मानी रेसिटेशन रीडिंग के आते हैं, यानी कुरान मजीद को पढ़ना चाहिए। कैसे पढ़ना चाहिए? कुरान मजीद तजवीज से उतरा है, कवायद के साथ उतरा है, बेहतरीन प्रोनंसिएशन के साथ इसको तलफ्फुज के साथ पढ़ना चाहिए। हम मिशन स्कूल में बच्चों को क्यों पढ़ाते हैं? किताब वही होती है और एक आम स्कूल में भी पढ़ाते हैं, लेकिन मिशन स्कूल को इसलिए पसंद करते हैं कि पढ़ाने वाले क्रिश्चियन होते हैं, उनका प्रोनंसिएशन बड़ा अच्छा होता है, और खात है जो समझे कि उनके एक्सेंट्स होते हैं, इसलिए उसको हम तरजीह देते हैं, प्रेफर करते हैं, और फिर हजारों का डोनेशन देके छोटे छोटे बच्चों को हम शरीक कराते हैं। 20,000 डोनेशन, 25,000 डोनेशन केजी के लिए, महज बच्चों का तलफ्फुज अच्छा हो जाए और अंग्रेजी में कुछ उछल कूद आ जाए। तो ये है अंग्रेजी की अहमियत। तो कुरान की अहमियत क्या होगी? क्या कुरान ही एक ऐसी किताब है कि जिसका मकाम तेलुगु से, इंग्लिश से, साइंस से, हर चीज से गिरा हुआ है? क्या आप 10 रुपए के आदमी को पढ़ाने के लिए रखें, 20 रुपए वाले को रखें, 50 रुपए वाले को? आप 100 रुपए वाले को रखिए, 200 वाले को रखिए, तो आपके बच्चे को बेहतर कुरान पढ़ाएगा। तो पहला और इब्तदाई और कम से कम यह हक है कि हम कुरान मजीद पढ़ें, बगैर तर्जुमे के सही, लेकिन हाथ में तो लें, पढ़ें तो सही, तो उससे उसका एहतराम आहिस्ता आहिस्ता पैदा होगा। लेकिन कुरान में 6,600 से ज्यादा आयतें हैं, किसी आयत में ये नहीं कहा गया कि ये किताब से सवाब की खातिर आई है। कहीं भी आप नहीं पढ़ेंगे ये किताब सवाब की खातिर आई है। सवाब तो बहरहाल मिलता है, मोमिन की हर हरकत में सवाब है, सोना, जागना, खाना पीना, हंसना बोलना, हर काम में सवाब है। हदीस में आता है कि कुरान की एक एक हर्फ पर 10-10 नेकियां मिलती हैं। अलीफ पर 10 नेकियां, लाम पर 10 नेकियां, मीम पर 10 नेकियां, अलीफ लाम मीम पढ़ने पर 30 नेकियां। ये तो है, घट है बिल्कुल, लेकिन ये कम से कम दर्जा है। और इसका मतलब यह है कि कुरान मजीद कम से कम देख कर पढ़ो, सवाब की खातिर पढ़ो। दूसरा दर्जा यह है इससे ऊपर का, वो इससे भी ज्यादा अहम है कि इसकी तिलावत की जाए। तिलावत का मतलब फॉलो करना, अरबी में उसके पीछे पीछे चलना, इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करना जैसे कहते हैं, तो कुरान मजीद के इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करना, उसके पीछे चलना, उसकी इत्तबा करना, उसको लाइट के तौर पर इस्तेमाल करना, उसकी रोशनी में जिंदगी का रास्ता तय करना। पहला जो हक है खिरात रेसिटेशन रीडिंग जिसको बोलते हैं, तो कम से कम एक मुसलमान सोते वक्त या सुबह उठने के बाद थोड़ा सा कुरान मजीद पढ़े। सूरह वाकया पढ़ के सो जाइए, सूरह मुल्क पढ़िए, आयतुल कुर्सी पढ़िए, दुआएं पढ़िए, और समझिए कि आमना रसूल पढ़िए सोते वक्त, और सुबह उठने के बाद सूरह यासीन पढ़िए, रहमान पढ़िए, कुछ और पढ़िए, लेकिन महज वजीफे के तौर पर पढ़ना, बलाएं दूर करने के लिए पढ़ना, बरकत के लिए पढ़ना, सवाब के लिए पढ़ना, ये काफी नहीं है। इससे हम अल्लाह के पास बच नहीं सकते, और कुरान मजीद का इससे सही हक अदा नहीं हो सकता। बहरहाल तजवीद के साथ पढ़ने की कोशिश करें। हर आदमी इस काबिल नहीं है कि उसकी जबान में इतनी सफाई हो कि वह अच्छा कारी बने, मुजव्वद बने, तजवीद के साथ पढ़े, लेकिन अगर तजवीद सीख सकते हैं तो सीखना चाहिए, और अगर नहीं सीख सकते हैं तो कम से कम मोटा मोटा तलफ्फुज सही कर लें। ये जो पढ़ने का अंदाज है, जैसे हमारे यहां पढ़ते हैं अल्हम्दो लिल्ला है, ये जो अंदाज है ये बहुत ही गलत अंदाज है। अल्लाह के कलाम को संवार के पढ़ने का हदीस में हुक्म है। हुजूर फरमाते हैं ग़य्यिनुल क़ुरआना बिअस्वातिकुम, कुरान को जीनत दो अपनी आवाजों के जरिए से। एक हदीस में आता है जो गिना न करे वो हम में से नहीं। गिना का मतलब है अच्छी आवाज के साथ पढ़ना, तो उमदगी के साथ पढ़ने की फिक्र करें। एक छोटा बच्चा कुरान पढ़ता है तो कितना अच्छा लगता है, उसकी आवाज कितनी भली मालूम होती है, इसलिए अच्छे तलफ्फुज के साथ पढ़ना चाहिए। तो अपने बच्चों को एक कारी के पास कुरान पढ़ाइए बचपन से, ताकि कुरान अच्छे अंदाज में बच्चा पढ़ सके। और कुरान के पढ़ने में जादू का असर है, जादू का असर है। आज भी मसल मशहूर है कि कुरान मक्के में उतरा, मिस्र में पढ़ा गया, हिंदुस्तान में अमल किया गया, यानी अमल करने वाले ज्यादातर हिंदुस्तान में हैं, और मक्के में उतरा, पढ़ने वाले बेहतर से बेहतर मिस्र में आपको मिलेंगे, वहां के कुर्रा बड़े मशहूर है। और एक ही किरत, एक ही रुकू को, एक ही आयत को आप मिस्री कुर्रा से पढ़ाइए, तो हर कारी एक नए लहजे में, नए अंदाज में पढ़ेगा, और उनके पढ़ने में बड़ा जादू का असर है। औरतों में उम्मे कुलसुम गुजरी है, गाने वाली मशहूर, वो एक जमाने में कुरान पढ़ा करती थी, उसके कुरान की कैसेट भी हैं और सुनने के काबिल हैं वो, यहां गालिबा नहीं है, लेकिन एक जमाने में कुरान वो बहुत अच्छा पढ़ती थी, फिर शैतान ने उसको भटकाया और गाने की लाइन में उसको लेकर चला गया।
غرض یہ کہ اگر وہ قرآن کی خاریہ ہوتی تو آج دنیا میں اس کے معلوم نہیں کتنے شاگرد ہوتے ہیں. بہرحال قرآن مجید کے پڑھنے میں غیر معمولی اثر ہے. جیسے گانا سن کے لوگ مسحور ہو جاتے ہیں, جادو کا جیسا اثر ہوتا ہے, وہ ٹیمپرری ہوتا ہے اور اس میں شہوت جو ہے بڑھتی ہے آدمی کی, برے جذبات پیدا ہوتے ہیں. لیکن قرآن مجید ایک اچھے قاری سے سنتا ہے تو اچھے جذبات پرورش پاتے ہیں, سکون کی کیفیت محسوس ہوتی ہے اور آدمی پر رخت طاری ہوتی ہے, اور قرآن مجید کو سمجھنے اور سننے سے ایک خاص قسم کی قلب و دماغ پر کیفیت طاری ہوتی ہے. تو بہرحال یہ پہلا حق ہے کہ قرآن مجید کی قرأت ہو اور اس کو عمدگی سے پڑھنے کا اہتمام کریں. اچھے سے اچھے قاری کو رکھیے یا کیسٹوں کے ذریعے, آڈیو ویڈیو کے ذریعے سے بھی آپ بچوں کو قرآن سکھا سکتے ہیں. چنانچہ ہم لوگ بھی اس کی تیاری کر رہے ہیں کہ چھوٹے بچوں اور عورتوں کو جو گھر میں سیکھنا چاہیں وہ آڈیو ویڈیو کے ذریعے سے بھی اچھی سے اچھی قرأت سیکھ سکتے ہیں. خود ہم نے ریڈیو قاہرہ پر 8-10 سال اچھے اچھے قاریوں کو سنا اور تھوڑی سی ان کی نقل کرنے کی کوشش کی ہے, اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے. دوسری چیز یہ ہے کہ قرآن مجید کی تلاوت ہو, اور تلاوت کے معنی غور و فکر کرنا نہیں, صرف پڑھنا نہیں بلکہ اس کو فالو کرنا اور اس کی روشنی میں اپنی زندگی کا راستہ طے کرنا ہے. قرآن مجید میں آتا ہے یتلون حق تلاوتی, قرآن ایسا پڑھو جیسے پڑھنے کا حق ہے. اتبعوا ما انزل الیکم ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء, قرآن مجید